الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بزرگان محترم قابل قدر حضرات علماء اکرام ملت اسلامیہ کے جوانوں اور دینی بھائیوں اس وقت دنیا کے جو حالات ہیں اور انسانیت جو کشمکش اور پریشانیوں میں مبتلا ہے چاہے یوں کہیے کہ یہ ہمارے اعمال بد کا نتیجہ ہو یا پھر کوئی وبائی مرض ہو حالات جیسے بھی ہو دنیا کا ہر انسان پریشان ہے اور ایسے پریشانی کے حالات اور ماحول میں اکثر و بیشتر لوگ اسباب کے دائرے میں چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں اکثریت کا ذہن یہ ہوتا ہے کہ اسباب اور مادے کے اندر مشکلات کا حل ہے لیکن مسبب الاسباب پر نظر بہت کم ہوتی ہے یہ حالات کیسے بھی آئے پریشانی جس طرف سے بھی آئے جس شکل میں بھی آئے لیکن ایمان والے کی پہلی نظر مسبب الاسباب پر ہوتی ہے کائنات کے بنانے والے انسانیت کی تخلیق کرنے والے اس خدا کے اوپر ہماری نظر ہونی چاہیے
اور یہی اسلامی تعلیمات اور سیرت سرکار سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا یہ مہینہ دنیا میں آپ تشریف لائے, انسانیت جہالت کے اس دور سے گزر رہی تھی کہ جہاں معمولی معمولی سے جھگڑے پر چالیس سال تک آپس میں جنگ ہو سکتی اور لوگ آج ویل نامے کے اندر وصیت نامے کے اندر پراپرٹی لکھتے. اس زمانے کا یہ حال تھا کہ لوگ وصیت میں اپنی اولاد کو کہتے تھے کہ ہماری فلاں قبیلے کے ساتھ فلاں خاندان کے ساتھ دشمنی ہے, اس دشمنی کو برقرار رکھا جائے صحیح معنوں میں تب ہی تم ہماری اولاد کہتا ہو. جہالت کی انتہا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ کرام ایمان میں داخل ہوتے تھے, اسلام قبول کرتے تھے, اس وقت جو بنیادی تعلیم کی ضرورت ہوتی کیونکہ ایمان ان کی رگ و پے میں مضبوط کرنا تھا. جب ایمان کی جڑ مضبوط ہو جائے گی دنیا کے کوئی حالات ہمیں راستے سے ہٹا نہیں سکتے. اور صحابہ کرام تو فداکار اور جانثار تھے, کیسے بھی حالات آ جائے ان کے قدم ڈگمگانے والے نہیں تھے. چھوٹے چھوٹے حالات اور تکالیف کو دیکھ کر ہم پریشان ہو جاتے ہیں, سوچتے ہیں کہ ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں, تلاوتیں بھی ہو رہی ہے, پھر بھی یہ حالات اور پریشانیاں کیوں. لیکن دوسری طرف یہ بھی دیکھیے کہ ہمارے ایسے کون سے اعمال ہیں, ہم سے وہ کون سی چوک ہو رہی ہے, وہ کون سے تنہائی کے گناہ ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ حالات ہم پر آئے. کیا ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنے اندر اتارا ہے؟ کیا سرکار کی کامل اتباع ہم نے کی ہے؟ کیا حضور کی سنتوں پر ہمارا 100% عمل ہے؟ اگر یہ ساری چیزیں دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کہ حقیقت میں ہماری کمزوری ہے اور ہم اپنے ہاتھوں سے اپنا نقصان کر رہے ہیں. آج ہمارے سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت موجود ہے, روزانہ پڑھ کر سنایا جاتا ہے. علماء کرام بیانات کے اندر بار بار بتاتے ہیں کہ حضور کی یہ سنت ہیں, آپ کی سونے کی سنت یہ, جاگنے کی سنت یہ, کھانے کی سنت یہ, لباس پہننا ہے یہ سنت, اتارنا ہے یہ سنت, کانچ میں دیکھنا ہے, آئینے میں یہ سنت, ساری سنتیں موجود ہیں. اور جو بھی عمل کریں گے ہماری نظر اور ہمارا بدن نگاہ جو ہے حضور کی سیرت پر ہونی چاہیے. اگر ہم اپنی اولاد کے باپ ہیں, اگر ہم باپ ہیں تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے والد کو دیکھیے کہ اپنی اولاد کے ساتھ ان کا کیا رویہ تھا, ان کے ساتھ کیسی شفقت تھی. اگر ہم شوہر ہیں تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے شوہر کو دیکھیے کہ شوہر اور بیوی کے اندر کیسی آپسی محبت ہوتی ہے. اگر ہم حاکم ہیں تو مدینہ منورہ کے حاکم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اٹھا کر دیکھیے, آپ نے کیسے حکومت فرمائی, اقتدار کیسے چلایا, ملک کیسے چلتا ہے. اگر آپ مزدور ہیں تو دیکھیے کہ مدینہ مکہ کی پہاڑیوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائی ہیں, مزدوری کرنے کا کیا طریقہ ہے. اگر تاجر ہیں,
बिजनेस में लगे हुए हैं तो देखिए कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम के तिजारत की सफर में क्या तरीका इख्तियार फरमाया, अमानतदारी कितनी, दयानतदारी कितनी। तिजारत में हम तो ये चाहते हैं 100% प्रॉफिट। अब चाहे माल के अंदर खराबी हो, अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ये है कि जिस चीज की जो कीमत बनती है उसी कीमत पर सामने वाले को फरोख्त की जाए। अच्छी चीज है उसकी कीमत इतनी, अगर उसमें कोई नुक्स है ऐब है तो उसकी कीमत इतनी। अगर हम गाड़ी बेच रहे हैं तो सामने वाले को जब बेचेंगे तो खरीदने वाले को इसके अंदर की खूबी और खामी दोनों बताई जाती है, लेकिन हम क्या करते हैं, सामने वाले को कहते हैं कि माशाल्लाह बहुत अच्छी गाड़ी है, और जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो हमें याद करेंगे जिंदगी में। और जब वो लेकर जाता है बेचारा, सौदा करके जाता है, पैसे लेकर जाता है, दो चार दिन घुमाता है तो वो जो ठीक है वो हाथ में आ गई है, और ब्लॉक पेशन जो निकल कर कहीं और चला गया है, हकीकत में वो याद तो कर रहा है इस आदमी को, लेकिन वो बुराई के साथ याद करेगा कि ये मुझे धोखा दे रहा है। खूबियां सब बताते हैं, खामी कोई नहीं बताता, ऐब कोई नहीं बताता। और सहाबा इकराम की तिजारत कैसी होती थी, उसमें जो ऐब और नुक्स होता है वो पहले बयान करते थे। अगर ये चीज खरीदनी है इसके अंदर ये ऐब है, ये खामी है, आपको पसंद है तो ले जाए। इसलिए तो सहाबा इकराम कहलाए कि जिन्होंने हुजूर की तालीमात पर 100% चलकर बताया। आपका इरशाद कानून में पड़ता है, सहाबा इकराम फौरन उस पर अमल। एक मरतबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से खुतबा दे रहे थे, कुछ लोग किनारे के ऊपर खड़े थे। आज भी जब प्रोग्राम होता है तो कुछ लोग बैठे होते हैं, कुछ लोग किनारे किनारे खड़े होते हैं, जिसकी वजह से खतीब का जहन मुंतशिर होता है, या तो बैठ कर सुनिए या किसी और जगह चले जाए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरान खुतबाए बयान फरमाया, इजलिसु, फरमाया के बैठ जाओ। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद से बाहर हैं, मस्जिद के अंदर दाखिल नहीं हुए हैं, रास्ते के ऊपर सड़क के ऊपर चल रहे हैं, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद कान में पड़ता है, हुजूर का हुक्म पड़ता है कि इब्लीस बैठ जाओ। वही रास्ते के ऊपर मस्जिद से बाहर अंदर अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जमीन पर बैठ गए। जब खुतबा खत्म हुआ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई, हुजूर ने फरमाया, ए अब्दुल्ला मैंने तुम्हें तो बैठने के लिए नहीं कहा था, फिर तुम क्यों बैठ गए। अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, जब आप दैन शान मुबारक कान में पड़े फिर अब्दुल्ला की क्या मजाल के उसका एक कदम भी आगे बढ़ जाए। ये ऐसे दीवाने लोग हैं, जब किसी और को भी कहा जाए तो वो ये समझते हैं कि हमें कहा गया और उस पर फौरन मान। ये सरकार की सीरत का कामिल इत्तेबा कहलाता है। और दूसरे साथ हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला जब सुलह हुदैबिया के मौके पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला को एलची बनाकर भेजा मुसालहत के लिए, मुजाकरात के लिए, कि भाई मक्का के सरदारों से जाकर बातचीत की जाए।
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ پہنچے, وہاں جا کر اپنے چچا زاد بھائی کے مکان پر ٹھہرے. راستہ قیام رہا, صبح مکہ کے سرداروں سے مذاکرات کے لیے گھر سے نکلے. جو ان کے چچا زاد بھائی تھے انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر نظر دوڑائی تو آپ کی ازار جو تھی نصف پنڈلی تک تھی, آدھی پنڈلی تک ازار چڑی ہوئی تھی. وہ چچا زاد بھائی کہنے لگے کہ دیکھیے, آپ جو ہے مکہ کے سرداروں سے مذاکرات کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور یہاں مکہ کے سرداروں کا یہ طریقہ ہے کہ جس کی ازار جس کا تہبند جتنا نیچے لٹکا ہوا ہوتا ہے اتنا بڑا آدمی سمجھا جاتا ہے. اگر تم نے اس طرح سے نصف پنڈلی تک اپنی ازار اٹھا کر رکھی اور ان کے سامنے مذاکرات کے لیے پہنچے تو ان کی نگاہوں میں تمہاری کوئی وقعت نہیں ہوگی, تمہاری مذاکرات میں باتوں کے اوپر وزن نہیں پڑے گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ازار کو اسی طرح دیکھا ہے. اسلام کی تعلیمات یہ ہیں کہ تمنوں سے اوپر ہماری ازار, ہماری پینٹ, ہماری لنگی جو بھی پہنا ہے وہ ہونا چاہیے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ نصف پنڈلی تک ازار پہننے. حضرت عثمان نے جواب دیا کہ میری ازار اسی طرح رہے گی کیونکہ میں اپنے سردار کو اپنے محبوب کو دیکھ چکا ہوں. اب یہ مکہ کے سردار چاہے میری عزت کرے یا مجھے ذلیل کرے, مجھے اچھا سمجھے یا مجھے برا سمجھے, مجھے کوئی پرواہ نہیں. میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اٹل ہوں, مجھے کوئی پرواہ نہیں کہ یہ لوگ کچھ بھی سمجھے. اور آج ہمیں بار بار کہا جا رہا ہے کہ بھائی مرد کا جو لباس ہے وہ تمنوں کے اوپر ہونا چاہیے, لیکن جتنا بتایا جاتا ہے اتنا ہی ہمارے جوان کو اس کی پینٹ جو ہے زمین پر زمین کر چلتے ہیں. نہ جانے دنیا کی کون سی فیشن آ گئی ہے. ایک طرف تو ہم اپنے آپ کو محمد رسول اللہ کا شہزادی سمجھتے ہیں, متوازا کہتے ہیں, سرکار کے نام لے اور عاشق کہتے ہیں اور سرکار کا لباس ہمیں پسند نہیں. یہ صحابہ اکرام جو متوالے تھے آپ کے جان نثار تھے, ایک مرتبہ کہہ دیا کہ آپ کا لباس اس طرح ہونا چاہیے, پوری زندگی مجاق ہے کہ وہ لباس پنڈلی سے نیچے اترے. اور ادب تک اتنا خیال, میدان وحد میں ایک صحابی حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی انہوں نے جب یہ دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر دشمنوں کی طرف سے تیروں کی بارش ہو رہی ہے, تیر برسائے جا رہے ہیں, انہوں نے سوچا کہ آنے والے تیر کو روکا جائے, حضور کی حفاظت کی جائے, حضور کے سامنے آ کر کھڑے ہو جائے, تیروں کے لیے آڑ بن جائے. لیکن پھر خیال آیا کہ اگر میں سینہ تیروں کی طرف کرتا ہوں تو میری پشت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سرور کی طرف ہوتی ہے, اور یہ بےعزتی ہے. اس لیے انہوں نے اپنا چہرہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ انور کی طرف کیا اور اپنی پشت جو ہے دشمنوں کے تیروں کی طرف کی. جتنے بھی تیر آتے تھے وہ پیٹھ کے اوپر روکتے تھے. میدان کاغذات میں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کا اتنا خیال رکھا کہ آپ کے چہرے انور کی طرف اپنی پیٹھ ہوئی انہوں نے گوارا نہیں. کیا کوئی ایسا عشق بتا سکتا ہے, کوئی ایسی محبت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت کر سکتا ہے؟
जो सहाबे इकराम ने करके बताई है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर सहाबा आशिक-ए-दार है, चाहे वो शादी का मौका हो, चाहे वो गम का मौका हो, चाहे मैदान कारगार हो, मजाल है कि हुजूर का इत्तेबा छोड़ा जाए, मजाल है कि हुजूर की कोई सुन्नत छूट न पाए। हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फ़ातह ईरान है, जब किसरा पर हमला करने के लिए पहुंचे तो किसरा ने मुज़ाकरात के लिए हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने दरबार में बुलाया और बातचीत गुफ्तगु से पहले इकराम के अंदर आने वाले मेहमान के वेलकम के अंदर खाना पेश किया। दस्तरखान पर खाने के लिए बैठे हैं, ये किस तरह वो है जो उस वक्त दुनिया की सुपर पावर ताकत। हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला दस्तरखान पर बैठे हैं और खाने के दौरान उनके हाथ से एक निवाला नीचे गिर गया। जैसे ही नीचे गिरा तो उन्हें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तालीमात याद आई कि हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये हुक्म दिया है कि अगर खाना खाने के दौरान लुकमा नीचे गिर जाए, निवाला नीचे गिर जाए, उसे उठाकर साफ कर लिया जाए और फिर उसे खा लिया जाए। इसलिए कि मालूम नहीं कि रिश्ते के कौन से हिस्से में अल्लाह ने बरकत रखी है। हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ याद आई। उन्होंने वो निवाला ऊपर उठाया, सामने जो आदमी बैठा था उसने कोठी मार कर इशारे से कहा कि तुम इस वक्त दुनिया की सुपर पावर ताकत किस तरह के दरबार में बैठे हो और ये चीज और तुम्हारा ये अमल ये महरूम है, ये लोग इसे पसंद नहीं करते। अगर ये लोग तुम्हें इस तरह से करते हुए देखेंगे तो समझेंगे कि ये बड़े बड़े नदीला किस्म के लोग हैं, बड़ी घटिया किस्म के लोग हैं, इसलिए आज के लिए इसे छोड़ दो। जब उन साहब ने ये कहा तो हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया अतरुकु सुन्नत हबीबी उलाइल उमका, क्या मैं अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत इन अहमकों की वजह से, इन बेवकूफों की वजह से छोड़ दो? ये हर चीज मुनासिब है। ये लोग मुझे अच्छा समझे या बुरा समझे, मेरी इज्जत करे या मुझे जलील करे, चाहे ये कुछ भी समझे, लेकिन मैं अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करूंगा। लुकमा साफ करके उठा कर खा लिया। तो क्या उन्होंने इत्तेबाए सुन्नत करके इज्जत कमाई क्या वो जलील हुए? सुन्नत की इत्तेबा में इज्जत मिलती है और सुन्नत को छोड़कर आदमी जिंदगी इख्तियार करता है। इस वाकई से पहले हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला और हजरत रबी इब्न आमिर रज़ी अल्लाह ताला नुमा ये दोनों किसरा के दरबार में उसके महल में दाखिल हो रहे। गेट के ऊपर जो दरबान था उसने उन दोनों को रोक लिया, इसलिए कि दूर दराज का सफर करके वो हजरात तशरीफ लाए थे, लिबास की मैला कुचेला होगा। दरबान ने कहा कि तुम्हें किसरा के दरबार में इस लिबास में जाने की इजाजत नहीं, अंदर जाना है तो ये जुब्बा पहनकर अंदर जाओ। हजरत रबी ने आगे रबी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया कि अगर किसरा से मुलाकात करने और उससे मिलने के लिए उसका दिया हुआ ये जुब्बा पहनना शर्त है तो हमें उनसे मिलने की कोई शौक नहीं है, हमें उनसे मिलने का। अगर उसे हमें मिलना है तो हम किसी लिबास में उसे मिलेंगे और अगर नहीं मिलना है तो हमें भी उससे मिलने का कोई शौक नहीं है।
दरबार में एक आदमी अंदर भेजा कि अजीब किस्म की मखलूक आ गई है, अजीब किस्म के लोग आए हैं जो आपका दिया हुआ जुब्बा देने के लिए भी तैयार नहीं है। इस दौरान हजरत रफीक ने आमिर रजी अल्लाह तआला के हाथ में कोई तलवार रखी, वो तलवार टूटी हुई थी, उसका जो दस्ता है पकड़ने का वो टूटा हुआ था, उसके ऊपर वो कपड़े के चीथड़े लपेटे हुए थे। वो दुरुस्त करने लगे, उसे ठीक करने लगे, वो दरबार देख रहा है। उस दरबार ने कहा कि मुझे जरा ये आपकी तलवार बताइए। हजरत नबी ने आके रजी अल्लाह तआला उन्होंने वो तलवार उसके हाथ में दी। वो दरबार देखने लगा, ये तो दस्ता टूटा हुआ है, तलवार पर भी जंग लगा है, पुरानी तलवार है, चीथड़े लिखते हुए हैं। वो कहने लगा कि क्या तुम इस तलवार से ईरान फतह करने आए हो? हजरत रबी ने आमिर रजी अल्लाह तआला ने जवाब दिया कि तुमने ये टूटी हुई तलवार तो देखी है लेकिन इसके चलाने वाले हाथ नहीं देखे। दरबार कहने लगा कि फिर आपके हाथ भी जरा बता दीजिए। हजरत रबी ने आमिर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अगर हाथ देखना है तुम्हारे दरबार में जो सबसे मजबूत लोहे की ढाल है वो मंगवा लीजिए। वो लोहे की ढाल मंगवाई गई जो दरबार में सबसे मजबूत थी। हजरत रबी ने आमिर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि एक आदमी इस ढाल को लेकर मेरे सामने खड़ा हो जाए। वो आदमी लेकर खड़ा हुआ, आपने अपने हाथ से एक ही बार किया, उस दाल के दो टुकड़े हो गए। वो सब हैरान थे देखकर, वो दरबान और जितने लोग थे ये मंजर देखकर हैरान हो गए कि ये कैसे मखलूक है, ये कैसे इंसान है कि उनके हाथ में बजाहिर फूटी फूटी तलवार है लेकिन दरबार में जो सबसे मजबूत ढाल है उसके लिए उन्होंने दो टुकड़े कर दिए। जाकर अंदर किसरा के सामने ये खबर पहुंचाई, नहीं ये तुम्हारा जुब्बा लेने के लिए तैयार है और उनके पास बजाहिर टूटी हुई तलवार है लेकिन दरबार में जो सबसे मजबूत ढाल था उसके भी टुकड़े हो गए। किसरा ने कहा कि उनको अंदर आने की इजाजत दे दो, अंदर ले आओ। जब अंदर महल में दाखिल हुए देखा कि वो किसरा सामने कुर्सी पर बैठा हुआ है, उसके सामने सारे लोग खड़े हुए अदब से। हजरत रबी ने आमिर रजी अल्लाह तआला ने जब अंदर दाखिल हुए देखा कि किसरा कुर्सी पर बैठा है, सब लोग सामने हैं, तो कोई मुतासर नहीं हुए, डरे नहीं। हम लोग बड़े आदमी की कुर्सी देखकर डगमगा जाते हैं, कांपने लगते हैं। सहाबा इकराम के ईमानी पावर मजबूत, वो सल्तनत के खान नहीं थे, उन्हें इक्तदार कुर्सी और मनसब नहीं चाहिए, वो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के शहजादे और मुर्तबे थे, दुनिया की सुपर पावर ताकत है उसके सामने खड़े हैं। लिबास बिल्कुल पुराना दोषीता मेला कुचेला है। हजरत रबी ने आमिर रजी अल्लाह तआला उन्होंने किसरा से कहा कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम मुर्तबे हैं, आपकी तालीमात के पैरोकार है और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम दी है कि अगर सामने कोई आदमी कुर्सी पर बैठा है तो दूसरे लोगों के लिए भी कुर्सियां होनी चाहिए। एक आदमी कुर्सी पर बैठा है और दूसरे सब लोग खड़े हुए हैं, ये नबी तालीमात नहीं, या तो हमारे लिए भी कुर्सियां मंगवाई जाए या फिर किसरा को कहो कि वो खड़े होकर हमारे सामने आकर घूमते हुए। वो किसरा भी हैरान है, ताकि अजीब किस्म के लोग हैं, हमारे दरबार में हमारे महल में आकर हमारी तौहीन हो रही है, हमारी ही इज्जती हो रही है। उसने हुक्म दिया कि एक टोकरे में मिट्टी भरकर इनके सर पर रख दी जाए और उनको यहां से रवाना कर दो, मुझे उनसे मिलने की और गुफ्तगू की जरूरत नहीं। किसरा के हुक्म पर हजरत रबी ने आमिर रजी अल्लाह तआला के सर पर टोकरा रखा मिट्टी भरा हुआ
और वो दरबार से बाहर निकले। जाते जाते हजरत नबी से आमिर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि ऐ किसरा याद रखना कि तूने अपने मुल्क की जमीन हमारे हवाले कर दी, अल करीब ये मुल्क अब हमारा हो। ये कहकर दरबार से बाहर निकले और ईरान के लोग बड़े तवहुम परस्त लोग थे, ताकि ये किस जुमले के अंदर तो बदपानी है। उन्होंने ये कहा है कि मिट्टी का टोकरा सर पर दिया है, इसका मतलब ये है कि तुमने अपना मुल्क हमारे हवाले कर दिया। दरबार के लोगों को दौड़ाए कि जाकर उनको पकड़ो, लेकिन हजरत रफी ने आमिर रजी अल्लाह तआला वहां से निकल गए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तेबा करने वाले उन सहाबाए कराम के हाथों में, जिनके हाथों में टूटी फूटी तलवार थी, अल्लाह ताला ने ईरान जैसी सुपर पावर ताकत को उनके हाथों में मगलूब कर दिया और ईरान को आसानी से उन्होंने पता कर दिया। ये असल में सीरत सरकार की इत्तेबा है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर कामिल इत्तेबा और अमल है। कुछ भी हो जाए लेकिन सीरत सरकार छोड़ने न पाए। आज हम लोग जो हैं, दुनिया के हालात देखकर और दुनिया के लोगों के ताने देखकर और सुनकर दर्द मजा जाता है कि भाई गुना लोग क्या कहेंगे, अगर इस सुन्नत पर अमल किया तो गुना मुल्क वाले क्या कहेंगे। असद मुल्तानी मरहूम ने बड़ी अच्छी बात कही, किसी का आस्ताना ऊंचा हो इतना, किसी का आस्ताना ऊंचा इतना कि सर झुक कर भी ऊंचा ही रहेगा, और हंसी जाने से जब तक तुम डरोगे जमाना तुम पे हंसता ही रहेगा। हमें किसी के हंसने का डर नहीं, किसी के ताने का गम नहीं। दुनिया चाहे जो भी कहे, दुनिया चाहे जो भी कर ले, हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा करने वाले, आपकी सुन्नतों के पैरोकार, आपके शैतानी और आपके फिदाई हैं। जो भी काम करेंगे सीरत सरकार और हुजूर की जिंदगी के मुताबिक करेंगे। इसीलिए कुरान करीम की इस आयत में हमें यही दर्ज किया जाता है, लफ़्ज़ पाना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है। अगर हमारे लिए कोई आइडियल है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, हमारा कोई हीरो है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह। لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا, कि जो अल्लाह की जात पर नाज़िम करने की उम्मीद करते हो, आखिरत के दिन पर भी यकीन रखते हो और कसरत से अल्लाह का जिक्र करने वाले हो, उनके लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात बेहतरीन नमूना है। अगर हमारा लिबास हो तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हमारी रफ्तार हुजूर की रफ्तार के मुताबिक, हमारी गुफ्तार हुजूर की गुफ्तार के मुताबिक, हमारा चलना हुजूर के चलने के मुताबिक, हमारा रहन सहन हुजूर के रहन सहन के मुताबिक, हमारे मुआशरे की शादियां हुजूर की सुन्नत के मुताबिक, हमारे यहाँ अगर कोई वक्त है तो उसमें लंबी तालीम क्या है उसका ख्याल रखा जाए। लेकिन हम ऐसे मौके पर भूल जाते हैं, हुजूर ने खुद भी शादी की और अपने बच्चियों की शादी भी करवाई। आपके घर में आपने अपने हाथों से अपने लंबे जिगर को और अपने रिश्तेदारों को हाथों से दफन भी किया, ये सारे तालीमात हमारे सामने हैं। लेकिन जब बहुत ज्यादा खुशी होती है तो हम लोग शरीकी दायरे से बाहर निकलकर गैर इस्लामी तरीके और देखा देखी गैरों के तरीके और रस्म रिवाज को भी दाखिल कर लेते हैं।
कहीं तो नाच गाने हो रहे हैं, कहीं फंक्शन हो रही है, कहीं क्या हो रहा है, कहीं मेहंदियों के नाम पर खुले नाम ये जो है बेहयाइयां हो रही है, और रातों को अंडे फेंके जा रहे हैं, टमाटर फेंके जा रहे हैं। अरे भाई, उन लोगों से पूछिए जो एक एक लुकने के लिए तरस रहे हैं, एक एक निवाले के लिए तरस रहे हैं। ये अल्लाह का रिस्क है, इसे तुम जाये कर रहे हो। ये अल्लाह की नेमत है, इसके मुस्तहिक वो पूरा पाए जिनके पेट में खाने का लोसा नहीं पहुंचता। और हम लोग मसूरियात में और ऐसे घिनौने काम में अपने माल और दौलत को लुटाते हैं, खर्च करते हैं। अल्लाह के यहाँ एक एक पाई का हिसाब देना, ये रुसूमात के दायरे में हम लोग जकड़े हुए हैं। हमारी शादी बिल्कुल सादी होनी चाहिए। शादी बिल्कुल सादी होगी तो उसमें बरकतें होंगी, और उसमें जितना हो सके कम से कम खर्च होगा तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं हमें मिलेंगी। शादियों में 5-5 लाख, 10-10 लाख, 20-20 लाख का खर्च। भाई हमारे महल में बोला कि यहाँ शादी हुई, पड़ोस पड़ोस वाले से पूछा जाता है कि कितना खर्च किया, उसने तो 10 लाख का खर्च किया। अच्छा, अपने बच्चे की शादी आ रही है, मैं 15 लाख खर्च करूँ? ये नहीं सोचता कि वही शादी 15 लाख वाली वो 1 लाख में भी हो सकती है। अगर तुझे दुनिया भी कमानी है, आखिरत भी कमानी है, बाकी 14 लाख तुम गुरबा को, देवाओं को, यतीमों के ऊपर लुटाओ, उस पर खर्च कर। उन 14 लाख में कितने यतीम, कितनी बेवा लड़कियों की शादियां हो जाएगी, जिंदगी भर वो तुझे दुआएं देंगे। लेकिन हमारी ऐसी सोच नहीं है, हमारी सोच देखा देखी वाली है। मुआशरे में मेरी नाक कट जाएगी तो इसकी इतनी फैक्ट्रियां हैं, इतने कारखाने हैं, लेकिन कितना कंजूस निकला कि बस 2-4 आदमी को शादी में बुलाया, खाना खिला दिया, बड़ा कंजूस आदमी। दुनिया चाहे हमें बकरीद समझे, दुनिया चाहे हमें कंजूस कहे, लेकिन हम वही करेंगे जो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह की तालीमात हमें बताते हैं। बस आज की इस पूरी बात का खुलासा ये है कि आज ही से हम ये नियत करें कि हम जो भी काम करेंगे सरकार की सुन्नत के मुताबिक। जैसे घर में दाखिल हुए, छोटा सा बच्चा हमारे पास आ रहा है, उठाने को दिल कर रहा है, लेकिन पहले ये नियत कर ले कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में दाखिल होते थे तो बच्चों के साथ शफ़क़त थी, आप उन्हें गोद में उठा लेते थे, मैं भी सुन्नत पर अमल कर रहा हूँ। इस नियत से जब बच्चे को सीने से लगाएंगे, गोद में उठाएंगे, हुजूर की एक सुन्नत आपने जिंदा कर। बस खाली सोच का फर्क है, अपनी सोच को बदलने की जरूरत है। अल्लाह ताला सीरत सरकार पर हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, और कही सुनी बातों पर अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। दुनिया भर से जो हालात है, परेशानियां हैं, अल्लाह ताला खत्म फरमाए। वाकिर दावा।